हेलो एवरीवन। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि एक ब्लैक होल से किस तरह का साउंड आता है। तो रिसेंटली नासा ने एक ट्वीट किया। तो उस ट्वीट में उन्होंने एक वीडियो क्लिप को शेयर किया। उसमें उन्होंने बताया कि एक जो ब्लैक होल होता है उससे किस तरह का साउंड आता है। तो आइए सबसे पहले इस ब्लैक होल के साउंड को सुनते हैं। ये कैसा सुनाई दे रहा है, तो इसे सुनिए। तो इसका कहना है कि ये ब्लैक होल जो है ये डेविल्स साउंड है। ये होस्ट के साउंड जैसा लग रहा है। तो किसी का कहना है कि ये जो साउंड है ये ओम जैसा साउंड है। बट ये साउंड कैसा है इसको और अच्छे तरह से कंपेयर करने के लिए आइए और एक साउंड सुनते हैं जो साउंड है सन का। तो आप इस साउंड को सुनिए। अब दोनों साउंड को सुनने के बाद अगर हम कंपेयर करें कि ये दोनों साउंड किस तरह का है, तो ब्लैक होल का जो साउंड है एक्चुअल में वो उतना ज्यादा ओम जैसा साउंड नहीं लग रहा है, जबकि सन का साउंड एग्जैक्टली ओम जैसा ही आ रहा है। बट यहाँ पर एक क्वेश्चन अराइज होता है कि ये जो साउंड है, चाहे सन का साउंड हो या फिर जो ब्लैक होल का साउंड हो, तो आखिर रिकॉर्ड कैसे किया गया। क्योंकि स्पेस जो है वो तो पूरा वैक्यूम है। वहां पर ना एयर है ना ही कोई मीडियम है साउंड को ट्रेवल करने के लिए। तो आखिर ये साउंड को कैसे रिकॉर्ड किया गया। ये तो फिजिक्स के कॉन्सेप्ट का धज्जिया उड़ा देता है। तो आइए इस बात का आंसर हमें नासा के ट्वीट से ही मिल जाता है। तो नासा के ट्वीट में इन्होंने अपने ट्विटर में ट्वीट किया कि हमारे जो मिसकंसेप्शन है कि पूरा स्पेस जो है वो वैक्यूम है, ऐसा है नहीं। एक्चुअल में जो गैलेक्सी के क्लस्टर होते हैं, उनमें गैलेक्सी जो होते हैं क्लस्टर में पाए जाते हैं। तो कुछ जो ऐसे क्लस्टर्स होते हैं उनमें गैस पाए जाते हैं। तो उनकी मदद से ही ये जो साउंड है वो ट्रेवल कर पाती है, उससे ही इसको रिकॉर्ड किया गया है। उनकी हेल्प से इसको रिकॉर्ड किया गया है। और इनको जब रिकॉर्ड किया गया तो ऑब्वियसली ये तो बहुत ज्यादा हाई फ्रीक्वेंसी के साउंड होंगे, इनको तो हमारा कान सुन नहीं पाएगा। तो इसको फिर से एम्पलीफाइड किया गया है और फिर इसको कुछ अदर डाटा से मिक्सअप करके हमारे सामने प्रेजेंट किया गया ताकि हम इसको सुन सकते हैं। अब इतना जब हमने सुन ही लिया, देख ही लिया, तो और थोड़ा जान लेते हैं कि आखिर ये ब्लैक होल होता क्या है। तो आइए देखते हैं। तो ब्लैक होल जो होते हैं ये स्पेस में ऐसे ऑब्जेक्ट होते हैं जिसका ग्रेविटेशनल पुल काफी ज्यादा होता है। यूं बोले कि वो जो ऑब्जेक्ट होता है उसका मास और डेंसिटी बहुत ही हाई होता है। वो उसका वो इतना ज्यादा डेंस होता है कि वहां से लाइट तक पास नहीं कर सकता। और ये जो ब्लैक होल बनते हैं इसमें जो मैटर है एकदम सिकुड़ के बहुत छोटे स्पेस में आ जाते हैं और इसका डेंसिटी काफी हाई हो जाता है। ऐसा कहा जाता है कि ब्लैक होल जब तारे के मरने का स्टेज आता है तो ब्लैक होल वो बनता है। जो कॉन्सेप्ट है ब्लैक होल का, तो सबसे पहले थ्योराइज किया था एल्बर्ट आइंस्टाइन ने 1915 में। और ये जो टर्म जो है ब्लैक होल इसको कॉइंड किया था अमेरिकन एक फिजिसिस्ट है और वो टीचर भी रह चुके हैं, जॉन आर्किबल्ड व्हीलर। इन्होंने 1960s में इस कॉन्सेप्ट को थ्योराइज किया था। अब कुछ और बातें, अगर हम बात करें कि जो ब्लैक होल होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं। ब्लैक होल मेनली तीन टाइप की होती है।
प्रिमोर्डियल ब्लैक होल, स्टेलर ब्लैक होल और सुपरमेसिव ब्लैक होल। प्रिमोर्डियल जो ब्लैक होल है वो काफी छोटे होते हैं, ये तो एटम के साइज के भी हो सकते हैं। साइंटिस्ट का कहना है कि ये जो ब्लैक होल है, ये यूनिवर्स जब से बनी है तब से ये एग्जिस्ट करते हैं। स्टेलर ब्लैक होल जो होते हैं वो तारे के मरने से होते हैं। जब कोई स्टार का फ्यूल खत्म हो जाता है, वो जब वो डाइंग स्टेज में जाता है तो उससे स्टेलर ब्लैक होल बनता है। और ये स्टेलर ब्लैक होल हमारे सन से, जो कि एक स्टार है, उससे 10 से 20 गुना जो बड़ा स्टार होता है उसके डाइंग होने के बाद ये बनता है। अब सुपरमैसिव ब्लैक होल जो होता है वो दो बड़े बिग जायंट स्टार के टकराने से बन सकता है, या फिर मिलियन एंड 100 मिलियन टाइम्स जो बड़े स्टार से हमारे सन से, उसके जो जब डाइंग स्टेज आता है तो सुपरमैसिव ब्लैक होल बनता है। अब कुछ और इंटरेस्टिंग बात, सबसे पहला ब्लैक होल जो हमारे साइंटिस्ट के द्वारा डिस्कवर किया गया 1960s में, वो था, उसका नाम दिया गया साइजनस X1, और ये 10 गुना बड़ा है हमारे सन से। साइंटिस्ट का ऐसा कहना है कि इस दुनिया में, इस स्पेस में जितना भी गैलेक्सी है, सब गैलेक्सी के मिड में एक सुपर मैसिव ब्लैक होल होता है। तो हम, जो कि हमारा सोलर सिस्टम है, वो मिल्की वे गैलेक्सी में आता है। तो हमारे इस गैलेक्सी के जो मिड है उसमें एक ब्लैक होल है, उसका नाम है सैगिटेरस ए। अब रिसेंटली 2019 में ब्लैक होल का एक पिक्चर लिया गया, और ये पिक्चर लिया इवेंट हॉरिजन टेलीस्कोप ने। एक बात ये आती है कि ब्लैक होल जो होता है वहां से तो लाइट भी पास नहीं कर सकता है। बिना लाइट के ये जो है, ये इमेज कैसे कैप्चर किया जा सकता है? तो अगर एक्यूरेटली बोला जाए तो ब्लैक होल का इमेज नहीं लिया गया था, एक ब्लैक होल के शैडो का इमेज लिया गया था इस टेलीस्कोप के द्वारा। और वो जो ब्लैक होल था वो M87 गैलेक्सी, जो कि हमसे 15 मिलियन लाइट ईयर दूर है, उसके सेंटर में जो मैसिव ब्लैक होल है उसका लिया गया था। तो दैट्स इट फॉर टुडे। अगर आप लोगों को ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है, प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और अगर आप और इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लहराइए कि आपको कैसा वीडियो चाहिए। विल बी ऑलवेज रेडी टू मेक वीडियोज़। थैंक यू।